नमस्कार दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है आपका अपना चैनल ए टू जेड रिपेयरिंग में। दोस्तों ये होम थिएटर में एक अजीब तरह का प्रॉब्लम है, मैं आपको दिखा देता हूँ। इसमें लाइन देने के बाद में बहुत ज़्यादा सनसनाहट आता है। मैं इसको ऑन करके दिखाता हूँ। तो दोस्तों आज के वीडियो में मैं आपको इस फॉल्ट को ठीक करके दिखाने वाला हूं। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि यदि आप हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बगल में जो बेल का आइकन दिख रहा है उसे प्रेस कर ऑल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लें, ताकि हमारी आने वाली वीडियो आप तक पहुँचे सबसे पहले। और दोस्तों यदि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिए हैं तो बहुत बहुत धन्यवाद। तो दोस्तों आपका समय को वेस्ट किए बिना चलिए प्रॉब्लम का जो सोल्यूशन है उसके बारे में बताते हैं। तो दोस्तों इस तरह का प्रॉब्लम होने का 3-4 रीजन हो सकता है। फर्स्ट रीज़न ये हो सकता है कि ये हमारा वॉल्यूम ख़राब होने से भी जो है इस तरह का सनसनाहट जो है होम थिएटर में आएगा। तो पहला स्टेप में आपको वॉल्यूम चेक करना है। और दूसरा रीज़न क्या होता है कि ऑडियो और ग्राउंड का कनेक्टिविटी कट जाने की वजह से इस तरह का प्रॉब्लम आता है। ठीक है, जैसा कि आपको मालूम होगा कि वॉल्यूम पे 3 कनेक्शन आता है, बीच में ऑडियो आता है, किनारे ग्राउंड आता है और एक साइड प्री आता है। ठीक है, तो यदि हमारा वॉल्यूम का ऑडियो का तार जो है अगर वॉल्यूम से हट जाएगा तो भी इस तरह का प्रॉब्लम आएगा। या वॉल्यूम पर जो ग्राउंड वायर आया हुआ होता है किनारे में, वो वायर भी अगर यहाँ से वॉल्यूम से हट जाएगा, डिस्कनेक्ट हो जाएगा, तो इस तरह का प्रॉब्लम आएगा। और यदि ये वॉल्यूम पर तीनों वायर लगा हुआ है तो हो सकता है कि किट में भी वॉल्यूम का वायर या ग्राउंड वायर जो है डिस्कनेक्ट हो जाने की वजह से इस तरह का प्रॉब्लम आ सकता है। ठीक है, और दोस्तों तीसरा रीजन जो होता है वो फिल्टर का होता है। ठीक है, अगर इसका फिल्टर कमज़ोर रहेगा तो भी इस तरह का प्रॉब्लम हमारा हो सकता है। तो चलिए बारी बारी से सभी स्टेप को फॉलो करते हैं। तो अब जो इसका वॉल्यूम को चेक करना है, तो वॉल्यूम को चेक करने के लिए क्या करेंगे, वॉल्यूम का किनारे में जो ग्राउंड वायर आया हुआ है यानी कि ये जाली वाला वायर, तो ये जाली वाला वायर और ये बीच वाला ऑडियो वाला वायर दोनों को इस तरह से शॉर्ट करेंगे। ठीक है, अगर वॉल्यूम का प्रॉब्लम होगा तो ये सनसनाहट जो है वो ठीक हो जाएगा, और अगर वॉल्यूम का प्रॉब्लम नहीं होगा तो सनसनाहट ठीक नहीं होगा। ठीक है, तो चलिए अभी दोबारा से मैं लाइन दे रहा हूँ, और लाइन देने के बाद में ये हमारा ग्राउंड और ऑडियो को दोनों को शॉर्ट करना है। तो देख सकते हैं कि इसको दोनों को शॉर्ट करने पर भी जो हमारा सनसनाहट जो है बंद नहीं हुआ है, तो इसका मतलब है कि किट में और भी कोई दिक्कत है। तो दोस्तों सबसे पहले तो हम ग्राउंड को चेक करेंगे कि ग्राउंड यहाँ प्रॉपर जो है आ रहा है कि नहीं। तो ग्राउंड को चेक करने के लिए मीटर का यूज करना है। तो दोस्तों मीटर को मैं कंटिन्यूटी रेंज में सेट कर लिया हूँ, और मीटर का एक प्रोड को ये जाली वाला तार पे लगाएं यानी कि ग्राउंड पे, और दूसरा यहाँ पे किट का जो ग्राउंड है उसमें लगाए हैं। तो देख सकते हैं हमारा कंटिन्यूटी मिल रहा है, तो इसका मतलब ये है कि ये जो ग्राउंड वाला वायर है वो हमारा ठीक है। तो दोस्तों अब जो इसका ऑडियो वाला वायर को चेक करना है, तो देख सकते हैं किट से हमारा 2 वायर आया हुआ है, एक रेड और एक ब्लैक, और ये 2 रेजिस्टेंस लगा हुआ है दोनों चैनल के लिए। तो सबसे पहले तो ये रेड वाला वायर को चेक करते हैं। तो मीटर का एक प्रोड को ये रेड वाला वायर पे लगा लिए हैं, और दूसरा प्रोड को यहाँ पे जो रेड वाला वायर आया हुआ है वॉल्यूम के बीच वाले लेग पे, इस पर चेक करना है। ठीक है, तो देख सकते हैं ये रेड वाला वायर भी जो हमारा ओके है। ठीक है, तो हम ब्लैक वाला वायर को चेक करते हैं। तो मीटर का एक प्रोड को ये ब्लैक वाला वायर पे लगा लिए हैं, और दूसरा प्रोड वॉल्यूम के बीच वाले लेग के दूसरा चैनल पे जहाँ पे ब्लैक वाला वायर आया हुआ है। तो देख सकते हैं ये ब्लैक वाला वायर भी जो है ठीक है हमारा। तो इसका मतलब ये है कि ये वॉल्यूम भी ठीक है और ग्राउंड का वायर भी ठीक है, ऑडियो वायर भी ठीक है। तो आगे देखना है फिल्टर के लिए। ठीक है, तो फिल्टर के लिए देखना है तो सबसे पहले तो ये फिल्टर कंडेंसर भी चेंज करके देखना पड़ सकता है। तो चलिए सबसे पहले इसमें लाइन दे लेते हैं। तो देख सकते हैं ये कंडेंसर को इस तरह से दबाने से साउंड जो है वो कम हो जा रहा है, यानी कि बंद हो जा रहा है साउंड। तो चलिए ये कंडेंसर को खोल के देख लेते हैं। हो सकता है कंडेंसर के लेग में सड़न आ जाने की वजह से जो है इसका लेग टूट गया होगा। तो दोस्तों देख सकते हैं कि प्रॉब्लम कहाँ से था। यहाँ का जो प्रिंट था वो किनारे किनारे कट गया था, जो कि पता नहीं चल रहा था देखने से कि इसका प्रिंट कटा हुआ है। इसके कारण ये कंडेंसर फिल्टर नहीं कर रहा था, और जब इसको दबाते थे कंडेंसर को, कंडेंसर का लेग ये प्रिंट में सटने के कारण हमारा कभी कभी जो है प्रॉब्लम ठीक हो जाता था। तो चलिए यहाँ पे हम एक जम्फर लगा देते हैं ये कंडेंसर से।
तो दोस्तों अभी मैं इसमें लाइन दे चुका हूँ और लाइन देने के बाद में देख सकते हैं AUX mode, इसका जो सनसनाहट था वो बंद हो चुका है और ये हमारा होम थिएटर भी चालू हो चुका है। AUX mode, तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि जानकारी आपको अच्छी लगी होगी और तो वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। तो दोस्तों प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।